और रेहान भाई क्या ला लिए नया? भाई फ्रिज में जगह कम पड़ती है हाँ सही सामान बात है, रखने के लिए। सही बात है। देखो ओहो फ्रिज ऑर्गेनाइजर, ऑर्गेनाइजर, क्या ये बात है। देखिए। हाँ यार, ये मटेरियल अच्छी चीज है देखिए यार, भाई, और आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हो। फूड क्वालिटी ग्रेड प्रोडक्ट रहेगा, लग रहा है। फूड ग्रेड रहेगा। क्या बात है, प्लस फ्रीजर सेफ रहेगा। क्या बात है ये रेहान भाई। देखिए अंडे के ट्रे फूड ओ ग्रेड में, अंडे के ट्रे, ये भी फूड ग्रेड मटेरियल में। ओहो ये देखिए फ्रॉस्टिक आइटम में। क्या बात है रेहान भाई। इसमें तो कोई भी रेंज ले लेना भाई, 100 रुपए में दे सिर्फ दूंगा। 100 रुपए में कोई भी? सिर्फ 100 फ्रिज कंटेनर की कोई भी रेंज मेरे पास में आ जाना, 100 रुपए में दे दूंगा। क्या बात है रेहान भाई।